Hello everyone, this video is a sample recording from our live streaming classes for GATE and UGC NET. If you want to enroll for the live classes for GATE or UGC NET, please call us on the numbers that is given in this video, or you can also visit our website, which is www.digimentor.com. These live streaming classes are complete comprehensive courses, which is having full thorough coverage of all the previous year question papers as well as the course content for the exam preparation. All the best. Please enjoy the video. So today we are going to start our new subject, that is operating system. Everyone please join the session as soon as possible. So our new subject is operating system. Our GATE, the weightage of operating system is from 7 to 9 marks. In NET, UGC NET, same as teach. UGC NET में क्या है, पहले आपके जो दो पेपर होते थे सेकेंड एंड थर्ड पेपर, तो वेटेज आपका काफ़ी था, लेकिन अभी एक ही पेपर होना स्टार्ट हो गया है, दिट्स ओनली सेकेंड पेपर, तो आपकी वेटेज डिक्रीज हो जाती है. इट्स गोइंग नियरली टू 6 मार्क्स, नियरली टू 6 मार्क्स फ्रॉम 2018. आपकी गेट में जो वेटेज है ऑपरेटिंग सिस्टम की, वो थोड़ी सी डिक्रीज हो गई है, क्योंकि अभी आपका सिर्फ एक पेपर होता है. पहले दो पेपर होते थे तो वेटेज काफ़ी ज़्यादा था. तो सिलेबस डिस्कस करते हैं. सबसे पहले सिलेबस, चैप्टर 1 इज इंट्रोडक्शन टू ऑपरेटिंग सिस्टम. इंट्रोडक्शन टू ऑपरेटिंग सिस्टम. चैप्टर 2 इज कंसेप्ट ऑफ प्रोसेस, कंसेप्ट ऑफ प्रोसेस एंड सीपीयू शेड्यूलिंग, योर सीपीयू शेड्यूलिंग एल्गोरिथम्स. चैप्टर 3 इज process synchronization. Process synchronization. Chapter 4, concurrency control and deadlock. Concurrency control and deadlocks. Chapter 5 is memory management. Chapter 6 is file management. File management and input-output devices. Input-output devices management. तो ये हमारा सिलेबस रहेगा. ओके, देन सबसे पहले हमारा चैप्टर 1 है, दैट इज इंट्रोडक्शन टू ऑपरेटिंग सिस्टम. इंट्रोडक्शन टू ऑपरेटिंग सिस्टम में हम जानेंगे हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, टाइप ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम्स क्या होते हैं, तो बेसिक्स जो आपके ऑपरेटिंग सिस्टम से रिलेटेड टर्म्स है. नेक्स्ट इज कंसेप्ट ऑफ प्रोसेस एंड सीपीयू शेड्यूलिंग. कंसेप्ट ऑफ प्रोसेस मींस आपका प्रोसेस, व्हाट इज प्रोसेस, व्हाट आर द मेन नीडेड थिंग्स फॉर अ प्रोसेस टू एग्जीक्यूट, लाइक प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक, प्रोसेस स्टेट ट्रांजिशन डायग्राम्स, डिफरेंट टर्म्स, डिफरेंट टाइम रिलेटेड टू शेड्यूलिंग ऑफ अ प्रोसेस, डिफरेंट टर्म्स लाइक व्हाट इज अ शेड्यूलर, लॉन्ग टर्म शेड्यूलर, शॉर्ट टर्म शेड्यूलर्स, मीडियम टर्म शेड्यूलर्स. That is the concept of process and what are the threads, what is a fork system call, all these terms are come under the concept of processes. Next is CPU scheduling algorithms. Next is CPU scheduling algorithms. In CPU scheduling algorithms, we will learn about the different our CPU scheduling algorithms, like first come first row, shortest geo first, shortest remaining time first, priority scheduling, what is round robin scheduling, what is HRRN. So these type of all scheduling algorithms we will learn in our topic CPU scheduling. Next, third is chapter 3 is process synchronization. In process synchronization we will learn about the main thing, what is synchronization and how to maintain synchronization between the processes when they want to enter a critical section, means they want to access a shared resources, then how to maintain synchronization that no deadlock will occur and every process will get resources according to their requirements. Next, in process synchronization we will learn different algorithms like our reader-writer problems, multiple process solutions like bakery algorithms and Peterson solution, dining philosopher problems, reader-writer problems, these type of problems we will learn in our process synchronization. And then next chapter 4 is concurrency control chapter. In concurrency control chapter, first of all we learn about our deadlocks introductions. Deadlock introduction means what is our concurrency and
what are the things need to represent that concurrency, like our precedence graph, and how to solve a precedence graph. Okay, and conditions for the deadlock. Next is deadlocks. First of all, what is deadlock and what are the conditions to occur for a deadlock, and how to solve any deadlock problem, like method of handling deadlock problem, deadlock prevention, deadlock handling, deadlock avoidance, deadlock detection and recovery system. All these topic we will learn in our deadlock chapter. Next is memory management chapter, chapter number 5, memory management. Here we will learn about different memory management techniques. First of all, what are the different addresses, like physical address, logical address, and how to allocate a memory to a process when it is going for execution in our RAM or in our main memory. Next is memory allocation techniques. After that, different problems like internal fragmentation problem, external fragmentation problems. After that, our concept of paging, that is the main topic of this chapter, memory management, that is paging. Paging at different levels. After that, next topic is segmentation, and then segmented paging, different type of topics. And one more topic I am including in this chapter, chapter number 5, memory management, topic virtual memory. Virtual memory topic is also covered in this chapter number 5. Virtual memory, like page replacement algorithms, different page replacement algorithms, and frame allocation, dynamic paging algorithms, like these all we will cover in chapter number 5. And your last chapter, chapter 6, is file management and input output devices. File management means what is a file system organization, how to manage different files in our memory management, and how to manage our free space in our memory, different memory management techniques. And after that, next is input output devices, what are synchronous input output devices and asynchronous input output devices, and buffering, caching, disk structure, disk access, all these type of things, like disk, different disk algorithms like C-scan. All we will learn in this chapter, input output device. So your total operating system syllabus is divided into these 6 chapters, and out of these, some of the many important, I'm not saying very very important, I'm saying many important, because every time in you sit for any exam like GATE exam or UGC NET or any other exam, sure some one or two questions from these topic. Our main topic, like CPU scheduling algorithms, surely you will get a question from either from the SRTF or either from the round robin scheduling. Okay, and next is process synchronization. In process synchronization, our 4 conditions, like mutual exclusion, circular wait, this type of conditions, on that one question surely come from the process synchronization topic. Next is concurrency control and deadlock. And next is important topic is deadlocks. Next important topic is deadlocks, deadlock avoidance, deadlock detection and recovery, deadlock prevention, all these things, and different methods to handle deadlocks. And one more important topic is memory management. In memory management, our topic paging and virtual memory. These are 2 important topics from memory management topic. Yes, we will cover threads we will cover in our process. Saksi, we will cover threads in concept of process. And next is disk scheduling. Disk scheduling is part of your input output devices. Okay. तो ये रहेगा हमारा syllabus operating system के लिए. ठीक है. तो हम start करते हैं हमारे first chapter से. That is introduction to operating system. Okay. First of all, what is operating system? Generally, आप सब लोग आपके computers में operating system run करते हो. Like your Windows operating system, Unix operating system, Linux operating system. That these all are operating system. और ये सभी क्या होते हैं? Just एक program होता है. Operating system is a program.
It is a program that acts as an interface between the user and system hardware means user or hardware ke beech mein jo kaam karta hai, user and hardware ke beech mein jo kaam karta hai, that is your operating system. 1 minute please. Yeah, sorry, I'm writing again. It is a program that act as an interface between the user means applications that user use and system, or you say computer hardware. That is our hardwares, and this is user or aapke hardware ke beech mein jo kaam karta hai, means user ko hardware ki utilization ke liye connect karta hai, that is your operating system. And on operating system we have our system and application programs. Means aapka jo user operating system hai, your OS is generally a medium, or you say a media to communicate to the hardware. Aapka OS generally kya hai, yahan pe ek medium hai, madhyam hai user dwara aapke hardwares ka utilize karne ke liye. Means aapka OS hai, uska sabse pehla goal kya hoga, first primary goal kya hoga. जब आप किसी भी चीज को यूज करना चाहते हो तो फर्स्ट क्या होना चाहिए, वो इजी टू यूज मींस कन्वीनिएंट होना चाहिए, इजी टू यूज. एंड सेकंड इज, यहां पे आप जनरली चेक करें तो ओएस क्या है, माध्यम है इस हार्डवेयर्स का यूज करने के लिए. तो हार्डवेयर का यूज मींस यहां पे हार्डवेयर में जो जो रिसोर्सेज हैं उनको कैसे यूज करेंगे. योर सेकेंडरी गोल ऑफ ओएस इज means efficiency means efficient resource utilization, or you say usage of resources in an efficient manner, anything you can say. Efficient resource utilizations means अगर आप किसी माध्यम के थ्रू, आपका यूजर आपके OS के थ्रू आपका यूजर हार्डवेयर को यूज कर रहा है, तो सबसे पहली चीज क्या होनी चाहिए कि वो माध्यम है, वो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है, वो इजी टू यूज होना चाहिए, यूजर फ्रेंडली होना चाहिए, मीन्स यूजर इजिली उसको यूज कर सके. सेकेंड थिंग कि ये आपके हार्डवेयर्स को कंट्रोल कर रहा है, आपके हार्डवेयर्स का अलोकेशन करेगा यूजर के अकॉर्डिंग. मीन्स आपका यहाँ पे क्या होना चाहिए, सेकेंडरी गोल कि एफिशिएंट रिसोर्स यूटिलाइजेशन होना चाहिए. मीन्स जिसकी जो रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग उसकी रिक्वायरमेंट फुलफिल होनी चाहिए, प्लस आप हमारे पास जो अवेलेबल रिसोर्सेज हैं उन्हीं के माध्यम से, उन्हीं की पूर्ति के कारण आपके यूजर की रिक्वायरमेंट्स है वो फुलफिल होनी चाहिए. सेकेंड थिंग, आपका जो OS है, OS को हम रिसोर्स अलोकेटर भी कहते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम को हम रिसोर्स अलोकेटर भी कहते हैं. रिसोर्स अलोकेटर क्यों, हमने सेकेंड पॉइंट आपका यहां पे रीड किया, मींस रिसोर्स का यूटिलाइजेशन करवाता है ये आपके यूजर को. सेकेंड थिंग, हमारे पास एग्जांपल हम चेक करें, विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम और यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम, लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम्स. ओके, सेकेंड टाइप्स ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम में सबसे पहले हम बात करेंगे बैच ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में.
बैच ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में हम सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे। बैच ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है? हमारे पास कुछ जॉब्स होती हैं काम करने के लिए। जॉब्स मीन्स जॉब वन, जॉब टू, जॉब थ्री, और ये सब जॉब्स कहाँ पे होती हैं हमारी? जॉब्स कहाँ होती हैं? जब हम बैच ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करते थे तो ये बहुत ही पुराना ऑपरेटिंग सिस्टम है आपका, बहुत ही सिंपल था। इसमें क्या होता है, सबसे पहली चीज़ कि यूज़र जो है वो डायरेक्टली आपके ओएस से, आपके सिस्टम से इंटरेक्ट नहीं होता है। मीन्स जनरली क्या होता है कि सीपीयू पे जो भी जॉब रन होगी, आपका सीपीयू है, सीपीयू पे जो भी जॉब रन होगी उन सभी को सिमिलर रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग ग्रुपिंग की जाएगी। सबसे पहले क्या होगा, सबसे फर्स्ट पॉइंट कि ओएस आपका कहाँ पे है, मेमोरी में, सॉरी आपका ओएस कहाँ पे रिजाइड करता है, मेमोरी में रिजाइड करता है। सेकंड थिंग कि हमारी जो जॉब्स होंगी सिमिलर रिक्वायरमेंट्स के लिए, जॉब्स विद सिमिलर नीड्स आर मैच्ड टुगेदर एंड रन एज अ ग्रुप। मीन्स हमारे पास कुछ जॉब्स हैं, जॉब वन, जॉब टू, जॉब थ्री, जॉब फोर, तो हमारे पास बहुत सारी जॉब्स होंगी जिन जॉब्स की रिक्वायरमेंट सिमिलर है या वो किसी भी प्रॉपर्टीज के वे में, किसी स्पेसिफिकेशंस के वे में सिमिलर है, तो उनको हम ग्रुपिंग करके एक बैच में इकट्ठा करते हैं। और वो बैच आपका यूज़र क्या करता है, यूज़र डायरेक्टली आपके कंप्यूटर से इंटरेक्ट नहीं होता। यूज़र कंप्यूटर ऑपरेटर को अपनी जो रिक्वायरमेंट है उसका जो प्रोग्राम है वो पंच कार्ड्स में या फिर किसी अनदर टाइप ऑफ मेमोरी में रिकॉर्ड करके कंप्यूटर ऑपरेटर को सबमिट कर देता है। कंप्यूटर ऑपरेटर फिर सिमिलर नीड्स के अकॉर्डिंग्स जॉब्स को शॉर्टेड करता है और उन सब को बैच बना के ग्रुप्स में डिवाइड कर देता है। फिर जो सिमिलर जॉब्स का जो ग्रुप्स है, सिमिलर रिक्वायरमेंट्स का जो ग्रुप है उसको रन करता है एक साथ में आपके सीपीयू में, उस सिमिलर बैच को रन कर देता है, करने के लिए डाल देता है। ठीक है, यहाँ पे आपका पूरा बैच एज ए ग्रुप रन होगा। फिर आपकी यहाँ पे क्या होगी, ऑटोमेटिकली जॉब एग्जीक्यूशन होता है। सबसे पहले हमारे बैच में हमारे पास जैसे जॉब वन है, जॉब टू थ्री है, जॉब सेवन है, इस टाइप से, तो जो सिमिलर नीड्स की जॉब है वो रन होंगी। सबसे पहले एक जॉब रन होगी और आपकी यहाँ पे जॉब कंप्लीटली रन होती है, मीन्स कंप्लीट रन होगी आपकी कंप्लीट जॉब। मीन्स सीपीयू टाइम एज वेल एज इनपुट आउटपुट टाइम। टाइम हमारे पास दो टाइप का होता है जब हम कोई भी जॉब रन करते हैं या कोई भी प्रोसेस रन करते हैं। वन इज सीपीयू टाइम मीन्स आपका कितना सीपीयू टाइम चाहिए एग्जीक्यूशन के लिए, मीन्स हमारी प्रोसेस सीपीयू कितने देर के लिए यूज़ करेगी एग्जीक्यूशन के लिए। सेकंड इज इनपुट आउटपुट टाइम मीन्स इनपुट आउटपुट डिवाइसेस का कोई रिक्वायरमेंट है तो उसके लिए कितना टाइम लगेगा, दैट इज इनपुट आउटपुट टाइम। तो आपकी जॉब है वो रन होगी, जॉब फर्स्ट रन होगी, जैसे ही जॉब फर्स्ट कंप्लीटली रन हो जाएगी मीन्स उसकी रिक्वायरमेंट है वो कंप्लीट हो जाएगी सीपीयू एज प्लस इनपुट आउटपुट टाइम, तो जो जॉब नंबर थ्री है वो ऑटोमेटिकली आपके सीपीयू में एग्जीक्यूशन के लिए ट्रांसफ़र हो जाएगी। फिर जैसे ही जॉब थ्री कंप्लीट होगी वैसे उसके बाद ऑटोमेटिकली जॉब नंबर सेवन है वो ऑटोमेटिकली ट्रांसफ़र हो जाएगी सीपीयू यूज़ के लिए आपके सीपीयू पे। तो ऐसे आपके यहाँ पे होता है ऑटोमेटिकली ट्रांसफ़र ऑफ द जॉब्स एग्जीक्यूशन। फिर उसके साथ अगर हम चेक करें तो हमारी एक टाइम पे एक ही जॉब रन हो रही है। मीन्स आपकी जॉब जैसे वन यहाँ पे रन होती है, जैसे हम जॉब वन रन कर रहे हैं तो जॉब वन का पहले सीपीयू टाइम प्लस इनपुट आउटपुट टाइम दोनों टाइम रन हो रहे हैं। अगर आपको सीपीयू टाइम कम है एज कम्पेयर टू इनपुट आउटपुट टाइम, मीन्स आपके सीपीयू को रन करने के बाद जब इनपुट आउटपुट यूज़ करने के लिए वेटिंग स्टेट में चली जा रही है तो उस टाइम आपका सीपीयू रन नहीं कर रहा है, सीपीयू क्या हो जाता है, आइडल हो जा रहा है। जब आपकी जॉब सीपीयू टाइम कंप्लीट करके इनपुट आउटपुट टाइम के लिए जाती है, इनपुट आउटपुट डिवाइस के लिए जा रही है, कोई रिक्वायरमेंट है, तो उस टाइम पे सीपीयू क्या है आपका, आइडल हो जाता है।
आइडल हो जाता है, दैट इज द मेन डिसएडवांटेज ऑफ योर बैच ऑपरेटिंग सिस्टम. मीन्स CPU utilization is very low. Low CPU utilization. Second thing, आपकी एक जॉब कंप्लीट होने के बाद दूसरी जॉब आपकी यूज हो रही है. मीन्स नंबर ऑफ जॉब कंप्लीट हो रही है जो, वो टाइम बहुत ही ज्यादा लग रहा है. नंबर ऑफ जॉब्स मीन्स थ्रोपुट आपकी कम आ रही है. मीन्स लेस थ्रोपुट. एंड नेक्स्ट रीच लेस थ्रोपुट. एंड यहां पे अगर आप चेक करेंगे तो आपकी एफिशिएंसी भी बहुत लो हो जाएगी. दैट इज लेस एफिशिएंसी. नेक्स्ट थिंग इज, अगर आप चेक करना चाहें यहां पे तो मेजर टास्क क्या है, मतलब मेजर टास्क है कि आपकी यहां पे एक जॉब के कंप्लीट रन होने के बाद ही दूसरी जॉब आएगी और तब तक आपका सीपीयू आइडल रहेगा. सीपीयू सेकंड जॉब को एग्जीक्यूट नहीं करेगा जब तक ऑलरेडी रनिंग जो जॉब है वो कंप्लीट नहीं हो जाती. उसके कारण लो सीपीयू यूटिलाइजेशन हो रहा है. मीन्स सीपीयू की आइडलनेस बहुत ही ज्यादा होगी. ठीक है. सेकंड थिंग लेस थ्रोपुट. लेस थ्रोपुट मीन्स कि जो नंबर ऑफ जॉब्स हैं कंप्लीट कितनी हो रही हैं एक यूनिट टाइम में. नंबर ऑफ जॉब्स कंप्लीटेड इन पर यूनिट टाइम मीन्स कि एक टाइम के अकॉर्डिंग हम रिकॉर्ड करें तो कितनी जॉब्स हमारी एग्जीक्यूट हो रही हैं. तो अगर आप चेक करेंगे तो वन बाय वन कंप्लीट हो रही है. मीन्स पर यूनिट टाइम आपका एग्जीक्यूशन है नंबर ऑफ जॉब्स का वो बहुत ही लो है और एफिशिएंसी भी हमारी बहुत ही लो होगी. ठीक है. सेकेंड थिंग, हमारा यहाँ पे कुछ सीपीयू यूटिलाइजेशन कम क्यों हो रहा है. एक तो हमने बात की कि जब तक आपकी कंप्लीट नहीं होगी. सेकेंड थिंग, ऐसा क्यों होता है, क्योंकि इनपुट आउटपुट डिवाइसेस जो हमारी हैं वो स्लो होती हैं. स्पीड ऑफ एग्जीक्यूशन स्लो होता है इनपुट आउटपुट डिवाइसेस का एज कंपेयर टू सीपीयू. इसलिए आपका जो सीपीयू है वो बहुत ज़्यादा टाइम के लिए आइडल हो जाता है कई बार. अगर आपका, मैंने जैसे बात की, इनपुट आउटपुट टाइम है वो बहुत ही ज़्यादा है एज कंपेयर टू सीपीयू टाइम के. ओके. एग्जाम्पल, हमारा एग्जाम्पल फॉर बैच ऑपरेटिंग सिस्टम इज IBM OS 2. ओके. नेक्स्ट, यहीं पे हमारी एक और प्रोसेस आती है, दैट नेम इज स्पूलिंग. स्पूलिंग मीन्स साइमल्टेनियस ऑनलाइन एग्जीक्यूशंस कि एक साथ आप कितनी डिवाइसेस को, एक साथ आप कितनी पेरिफेरल्स को रन कर सकते हो. साइमल्टेनियस पेरिफेरल्स ऑपरेशंस ऑनलाइन. एग्जाम्पल अगर हम देखें, हमारा प्रिंटर में क्या होता है, बहुत सारे कंप्यूटर से हम एक साथ में प्रिंटिंग के लिए क्या करते हैं, हमारी कमांड डाल देते हैं. लेकिन आपका क्या सभी का एक साथ में प्रिंटिंग होती है? नहीं. हमारी जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो डिस्क फाइल में सभी की रिक्वेस्ट को सेव कर लेता है. उसके बाद जैसे एक की प्रिंटिंग हो रही है तो उस टाइम पे आपका प्रिंटर है वो सेकेंड जो कंप्यूटर है उसकी रिक्वेस्ट को रीड कर रहा होता है. मीन्स साइमल्टेनियसली काम चल रहा है. आउटपुट भी हो रहा है एज वेल एज रीडिंग भी हो रही है. ठीक है. आउटपुट भी हो रहा है एज वेल एज रीडिंग भी हो रही है. अगर हम चेक करें तो इसके अंदर एक एरिया होगा जिसके अंदर ये सारी चीज सेव होती है. ठीक है. इट इज अ बफर एरिया विच इज एक्सेसिबल बाय इनपुट आउटपुट डिवाइसेस. और यहां पे जैसे मैंने बात की इनपुट आउटपुट ऑपरेशंस है. एग्जाम्पल इज प्रिंटर. सक्सी एग्जाम्पल प्रिंटर. प्रिंटर में क्या होता है, जैसे ही आप कमांड देते हो, फॉर एग्जाम्पल आपने चार कंप्यूटर से साइमल्टेनियसली प्रिंटिंग की कमांड दी, तो उसमें क्या होगा, कंप्यूटर एक टाइम में, तो प्रिंटर एक टाइम में एक ही रिक्वेस्ट को प्रिंट कर रहा होता है. जब आपका आउटपुट चल रहा होता है, दैट इज प्रिंटिंग चल रही होती है, उसी टाइम में आपका जो प्रिंटर है वो सेकेंड इनपुट को रीड कर रहा होता है. तब उसके जैसे ही फर्स्ट जॉब कंप्लीट होगी, फर्स्ट प्रिंटिंग कंप्लीट होगी, उसके तुरंत बाद आपकी सेकेंड जो प्रिंटिंग है वो स्टार्ट हो जाती है. मीन्स इनपुट आउटपुट ऑपरेशंस are executed in parallel.
और जो रिक्वेस्ट आती हैं आपकी, जो आपकी रिक्वेस्ट आती हैं दैट आर देवश्री प्रिंट वन बाय वन होता है हमारा, लेकिन आपकी जो रिक्वेस्ट होती हैं वो तो आपकी एक साथ दे सकते हो ना, आप एक साथ प्रिंटिंग के लिए डाल सकते हो, आप आपकी रिक्वेस्ट एक साथ डाल सकते हो, ओके। यहाँ पे क्या होती है आपकी ओवरलैपिंग होती है इनपुट आउटपुट डिवाइसेस की, क्या होगी आपकी ओवरलैपिंग होती है, ओवरलैपिंग बिटवीन इनपुट आउटपुट जॉब्स, ओवरलैपिंग बिटवीन इनपुट आउटपुट जॉब्स। How it is done online? Online means parallel. Online means parallel here. Not internet. Online means एक buffer, buffer में होगा आपके पास saving. आपकी एक buffer में saving होती है request की. That online means not an internet connection. Online means parallel fashion में आपका execution होना. Online means parallel fashion में execution. ओके आपका ये स्पूलिंग से रिलेटेड दो बार क्वेश्चन आया है और सेम आपका एग्जांपल पूछा गया है वहां पे, प्रिंटर, प्रिंटर इज एन एग्जांपल ऑफ स्पूलिंग डिवाइसेस, स्पूलिंग इज द प्रोसेस, स्पूलिंग आपकी प्रोसेस है, साइमल्टेनियस पेरिफेरल, पेरिफेरल मीन्स डिवाइसेस, आपकी डिवाइसेस उनके ऊपर साइमल्टेनियस इनपुट आउटपुट ऑपरेशन का परफॉर्म होना, ओके। सेकेंड टाइप है हमारे पास मल्टी प्रोग्रामिंग सिस्टम, सेकेंड इज मल्टी प्रोग्रामिंग ऑपरेटिंग सिस्टम। मल्टी प्रोग्रामिंग ऑपरेटिंग सिस्टम, देखिए यहां पे मल्टी प्रोग्रामिंग, कंफ्यूज मत होना कि मल्टीपल प्रोग्राम्स एक साथ रन होंगे, नहीं, प्रोग्राम्स मल्टीपल एक साथ रन होंगे लेकिन एक टाइम पे एक ही रन होता है, लेकिन एक टाइम में आपका एक ही प्रोग्राम रन होगा। इट इज ए सिंगल शेयर्ड प्रोसेसर, और यू कैन से इट इज ए सिंगल शेयर्ड सीपीयू, सिंगल शेयर्ड प्रोसेसर, शेयर्ड प्रोसेसर, ओके। कैसे, सबसे पहली चीज हमारे पास यहां पे, सबसे पहली चीज हमारे पास यहां पे क्या होगा, आपकी एक जॉब क्यू होगा, हमारे पास एक जॉब क्यू होगा जिसमें हमारी सभी जॉब्स होंगी, J3, J4, J5 इन योर, ओके। और ये सभी जॉब्स आपकी रेडी है एग्जीक्यूट होने के लिए, सभी जॉब्स क्या है, रेडी टू एग्जीक्यूट। नेक्स्ट इज सीपीयू, ये आपका सीपीयू है। अब एग्जीक्यूशन कैसे होगा मल्टी आपका, हमने बात की इट इज ए सिंगल शेयर्ड प्रोसेसर, ठीक है, शेयरिंग द प्रोसेसर व्हेन मेनी प्रोग्राम्स रिसाइड इन द residing in the memory at the same time, but the CPU is multiplexed. आपकी बहुत सारी processor processes या jobs एक time पे आपकी memory में है, लेकिन run कैसे होंगी, multiplexing among jobs. कैसे, देखिए सबसे पहले just for example आपकी job to execution के लिए आती है आपके CPU, एग्जीक्यूशन के लिए हमने CPU एलोकेट किया जॉब 2 को, CPU कंप्लीट होने के बाद फॉर एग्जांपल आपकी जॉब 2 है उसको कुछ इनपुट आउटपुट ऑपरेशंस भी परफॉर्म करने हैं, CPU कंप्लीट होने के बाद जॉब J2 को कुछ इनपुट आउटपुट ऑपरेशंस भी परफॉर्म करने हैं, तो आपकी जॉब J2 यहां से ट्रांसफर हो जाएगी कहां पे, इनपुट आउटपुट स्टेज पे, इनपुट आउटपुट वेटिंग स्टेट में चली जाएगी। तो इस टाइम अगर हम चेक करें तो सीपीयू के पास कोई भी प्रोसेस नहीं है, तो यहां पे आपके पास जो J1, J3, J4, J5 फोर जॉब्स हैं वो रेडी स्टेट में है, रन करने के लिए, एग्जीक्यूशन के लिए रेडी है। तो यहां से हम किसी भी एक जॉब को अलोकेट करेंगे सीपीयू, फॉर एग्जाम्पल हमने अलोकेट किया जे वन को। अगर आप चेक करें तो यहां पे पैरेलल में आपके पास कितनी प्रोसेस एग्जीक्यूशन में है, कितनी जॉब्स एग्जीक्यूशन में है, दो, एक तो जिस
सीपीयू के पास और एक आपकी इनपुट आउटपुट स्टेट में आपकी इनपुट आउटपुट ऑपरेशंस के लिए। तो मीन्स आपका मल्टी प्रोग्रामिंग जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो सिंगल प्रोसेसर है, लेकिन सिंगल प्रोसेसर में ही आपकी चेक करें तो यहाँ पे जिस टाइम पे J2 इनपुट आउटपुट के लिए चली गई उस टाइम पे यहाँ पे हम सेकेंड जॉब को भी शेड्यूल कर सकते हैं। मीन्स हमारा CPU आइडल नहीं रहेगा, CPU हमेशा बिजी रहेगा, CPU ऑलवेज बिजी। ओके, सेकेंड थिंग, CPU इज ऑलवेज बिजी, ऑलवेज बिजी। सेकेंड, अब हमारे पास हमने चेक किया कि J2 के बाद, J2 जब इनपुट आउटपुट स्टेट में चला गया तो हमारे पास J1, J3, J4 एंड J5 चार जॉब्स रेडी थी एग्जीक्यूट के लिए। इस चार में से हम किस को चूज करेंगे CPU एलोकेशन के लिए, उसके लिए हम यूज करते हैं हमारे एल्गोरिथम, दैट इज जॉब शेड्यूलिंग। उसके लिए हम यूज करते हैं जॉब शेड्यूलिंग टू चूज अ जॉब फ्रॉम द रेडी स्टेट टू एलोकेट द CPU फॉर एग्जीक्यूशन। सेकेंड थिंग, फॉर एग्जाम्पल आपकी J2 भी है वो कंप्लीट हो जाती है, J2 इज कंप्लीटली फिनिश्ड, J2 को ओनली CPU टाइम चाहिए, J2 कंप्लीटली फिनिश्ड। नेक्स्ट एंड J1 इज कंप्लीटली फिनिश्ड, J2 इज स्टिल इन इनपुट आउटपुट स्टेट, नाउ CPU इज फ्री, CPU इज आइडल, देन और हमें CPU को बिजी रखना है तो हम नेक्स्ट जॉब को यहाँ पे एलोकेट करेंगे। फॉर एग्जाम्पल हमने एलोकेट किया किसको, J4 को एलोकेट कर देंगे नेक्स्ट जॉब को, जो भी रेडी है एग्जीक्यूशन के लिए, हमने एलोकेट किया J4 को। आपकी J2 है इनपुट आउटपुट स्टेट में है, J2 का फॉर एग्जाम्पल इनपुट आउटपुट कंप्लीट हो जाता है, इनपुट आउटपुट कंप्लीट हो गया अब ये अगेन आपके जॉब क्यू में आ जाएगी, रेडी क्यू में आ जाएगी एग्जीक्यूशन के लिए, ठीक है। और J4 ऑलरेडी आपके CPU का यूज कर रही है एग्जीक्यूशन के लिए। मीन्स मल्टी प्रोग्रामिंग, मल्टीपल प्रोसेसेस आर, मल्टीपल जॉब्स आर एग्जीक्यूटिंग साइमल्टेनियसली बट ओनली वन प्रोसेस एट ए टाइम यूजिंग द CPU, ओनली वन प्रोसेस इज यूजिंग द CPU एट ए टाइम, अदर प्रोसेस मे बी इन द इनपुट आउटपुट स्टेट, अनदर प्रोसेस मे बी इन द इनपुट आउटपुट स्टेट, ओके। और CPU ऑलवेज बिजी, CPU ऑलवेज बिजी, आइडलनेस इज लेस एज कंपेयर टू बैच ऑपरेटिंग सिस्टम, CPU idleness is very very less as compared to batch operating system. Second thing, throughput check करें, throughput means अगर आप check कर रहे हो input output में जाने के बाद भी कोई ना कोई job run हो रही है, कोई job तो आपके CPU पे run हो रही है, means per unit time पे आपकी number of jobs हैं वो ज़्यादा execute होंगी as compared to batch operating system, means throughput is high throughput as compared to batch operating system. Second thing, लेकिन यहाँ पे अगर हम चेक करें तो हमारी प्रॉब्लम क्या है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है जो हम ये जॉब शेड्यूलिंग यूज़ कर रहे हैं, ये हम कौन सी एल्गोरिथम यूज़ करें कि हमारे CPU की यूटिलाइजेशन है वो ज़्यादा से ज़्यादा रहे, CPU है वो बहुत ही कम टाइम के लिए आइडल हो, अगर आइडल होना भी होगा अभी तो कोई सिचुएशन यदि ऐसी अक्कर होती है कि CPU को आइडल रहना पड़ता है तो बहुत ही कम टाइम के लिए, ठीक है, ओके। एग्जांपल आर योर विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम, यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम, ओके। ये तो हमने बात की मल्टी प्रोग्रामिंग ओएस की, अगर हमारे पास नॉन मल्टी प्रोग्रामिंग ओएस होगा तो क्या होगा, CPU आइडल रहेगा, जैसे हमने बैच ऑपरेटिंग सिस्टम में बात की थी, ओनली वन जॉब इज इन एग्जीक्यूशन, आइदर इट इज इन CPU एग्जीक्यूशन और इन द इनपुट आउटपुट एग्जीक्यूशन, व्हेन इट कंप्लीटली फिनिश देन नेक्स्ट जॉब विल बी शेड्यूल फॉर द एग्जीक्यूशन, सेम एज इट इज इन नॉन नल मल्टी प्रोग्रामिंग ऑपरेटिंग सिस्टम, our CPU is idle as compared to multi-programming operating system. Same as teach multitasking operating system. Or you say time-shared operating system. Time-shared
ऑपरेटिंग सिस्टम. मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम इज एन एक्सटेंशन टू द साक्षी एंड देवश्री डिसएडवांटेज. जैसे मैंने डिस्कस की, डिसएडवांटेज ये है कि आपकी जो सीपीयू शेड्यूलिंग एल्गोरिथम और यूसे जॉब शेड्यूलिंग एल्गोरिथम हमें यूज करना है, दैट इज अ मेन डिसएडवांटेज. मींस आपको आपकी कौन सी जॉब को सिलेक्ट करना है रेडी क्यू से कि आपका सीपीयू है वो आइडल नहीं हो. ठीक है, तो उसके लिए मेन जो डिसएडवांटेज है दैट इज चूजिंग अ गुड जॉब शेड्यूलिंग एल्गोरिथम टू मेक आवर सीपीयू एज मच एज बिजी. ओके, एज मच एज बिजी, दैट इज द मेन डिसएडवांटेज और यू कैन से प्रॉब्लम इन योर मल्टी प्रोग्रामिंग ओएस. नेक्स्ट इज मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम और यू कैन से टाइम सेविंग ऑपरेटिंग सिस्टम. मल्टीटास्किंग इज एन एक्सटेंशन टू द इट इज एन एक्सटेंशन ऑफ मल्टी प्रोग्रामिंग ऑपरेटिंग सिस्टम. मल्टी प्रोग्रामिंग ऑपरेटिंग सिस्टम एक्सटेंशन मीन्स हमने चेक किया कि हमारी जो थी ये मल्टी प्रोग्रामिंग ओएस था हमारे पास, उसमें क्या हो रहा था कि आपकी जॉब हम सिलेक्ट कर रहे थे वो जॉब आपकी इंटरेक्ट हो रही थी, जो अदर्स जॉब थी उन्हें वेट करना पड़ रहा था अपनी टर्न के लिए जब उनको सीपीयू के लिए एग्जीक्यूशन के लिए मिलेगा. लेकिन यहाँ पे मल्टी टास्किंग में क्या होता है, जैसे यहाँ पे हमने लिखा टाइम शेयर. टाइम शेयर मीन्स सबसे बड़ी एडवांटेज क्या है मल्टी टास्किंग की, कि आपकी जितनी भी जॉब्स आपके पास होंगी वो सभी इंटरेक्ट करेंगी किसके साथ, सीपीयू के साथ एटलीस्ट वंस. मीन्स सभी को चांस मिलेगा सीपीयू एग्जीक्यूशन के लिए एटलीस्ट वंस. ओके, मीन्स यहां पे आप लिख सकते हो जॉब्स विल बी एग्जीक्यूटेड ऑन द सीपीयू. जॉब्स विल बी एग्जीक्यूटेड ऑन द सीपीयू बाय स्विचिंग बिटवीन देम. बाय स्विचिंग बिटवीन देम सीपीयू इन टाइम शेयर्ड मैनर. Time shared manner by switching between them. And switching is, switching किस type से होना चाहिए? Switching हमारा कि हमारी जितनी भी jobs हैं प्रत्येक job CPU से interact करे. Means यहाँ पे आपका interaction है वो high है as compared to batch operating system as well as in as compared to multi programming operating system. बैच ऑपरेटिंग सिस्टम में जैसे हमने बात की थी कि आपका यूजर डायरेक्टली इंटरेक्ट नहीं करता है किसके साथ, कंप्यूटर के साथ. वो यूजर अपना जो प्रोग्रामर है वो अपना प्रोग्राम किसको सबमिट करता था, कंप्यूटर ऑपरेटर को, और कंप्यूटर ऑपरेटर उसके बाद शॉर्टिंग करके सेम टाइप ऑफ प्रोग्राम्स की रन करता था इन ए ग्रुप. लेकिन यहाँ पे क्या होगा मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम में, आपका यूजर है वो सिस्टम से डायरेक्टली इंटरेक्ट करेगा, सिस्टम से डायरेक्टली इंटरेक्ट कर रहा है. मीन्स आपके जितने भी यूजर्स हैं जितने भी जॉब्स हैं वो सभी सिस्टम से सीपीयू से इंटरेक्ट करेंगी एज हर बार. ओके, नो मल्टी प्रोसेस सिस्टम आल्सो मल्टी प्रोग्रामिंग ओएस. नो अमित कुमार वेट कीजिए, अभी आपको बताते हैं. ठीक है, थर्ड थिंग अगर आप यहाँ पे चेक करें तो आपकी मेन चीज क्या होगी, अगर आपकी सभी जॉब्स एटलीस्ट एक बार इंटरेक्ट कर रही हैं, जैसे हमारे पास है जॉब वन, जॉब टू, जॉब थ्री, जॉब फोर. फॉर एग्जांपल आपकी हमने रखा सीपीयू से इंटरेक्शन के लिए सभी के लिए टाइम डेल्टा इज 2 सेकेंड और यू कैन से टाइम क्वांटम. इसको टाइम क्वांटम भी बोला जाता है. मीन्स सबसे पहले जॉब वन 2 सेकेंड के लिए इंटरेक्ट करेगी सीपीयू के साथ, फिर जॉब वन को क्या होगा अगर उसका एग्जीक्यूशन कंप्लीट हो जाता है तो वो आपकी क्या होगी एग्जिट कर जाएगी. अगर एग्जीक्यूशन टाइम रिमेनिंग है तो वो दोबारा से आपके रेडी क्यू में आएगी. उसके बाद जॉब नंबर 2 सेकंड के लिए रन करेगी सेम. अगर आपकी जॉब 2 सेकंड में कंप्लीट हो जाती है देन इट इज एग्जिट, अदरवाइज इट विल कम अगेन इन द रेडी क्यू. नेक्स्ट जॉब 3 for 2 सेकंड, नेक्स्ट जॉब 4 for 2 सेकंड्स. मीन्स सभी जॉब्स को सीपीयू के साथ इंटरेक्ट करने का मौका मिल रहा है. तो यहाँ पे क्या हो रहा है सबसे ज़्यादा मेन चीज़ कि आपका रिस्पॉन्स टाइम है वो बहुत ही कम है. मीन्स मिनिमाइज
रिस्पॉन्स टाइम. सेकेंड थिंग, सीपीयू हमेशा बिजी है, सीपीयू हमेशा बिजी है, ठीक है. मीन्स मिनिमाइज, और यू से सीपीयू मिनिमाइज सीपीयू आइडलनेस, मिनिमाइज सीपीयू आइडलनेस. ओके, अब हम जो यहां पे यूज कर रहे हैं टाइम शेयरिंग, टाइम शेयरिंग के लिए हम यूज करते हैं हमारी हियर, प्लीज अमित नोट कीजिए, हमने मिनिमाइज सीपीयू आइडलनेस लिखा है, सीपीयू आइडलनेस बहुत कम हो जाती है. ओके नेक्स्ट, लेकिन यहां पे अगर हम चेक करें, अगर हम चेक करें यहां पे, तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम हमारी क्या हो सकती है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या हो सकती है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि हमारे पास रिलायबिलिटी, सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, रिलायबिलिटी. रिलायबिलिटी क्या होती है कि जैसे आपका सीपीयू यदि फेल हो गया, कि आपके सीपीयू में कोई प्रॉब्लम आ जाती है, तो आपकी जॉब्स एग्जीक्यूट नहीं होंगी. मीन्स अगर आपका सीपीयू फेल हो जाता है, आपके सिस्टम में कोई फेलियर अक्कर हो जाता है, तो आपकी जॉब्स हैं वो रन नहीं करेंगी. मीन्स यहाँ पे आपके पास एक ही प्रोसेसर है, एक ही सीपीयू है, जिस पे आप सभी जॉब्स को रन कर रहे हो. मेन प्रॉब्लम क्या है यहाँ पे, रिलायबिलिटी. मेन प्रॉब्लम इज रिलायबिलिटी. अगर सिस्टम में कोई फेलियर अक्कर हो गया, सीपीयू में कोई फेलियर अक्कर हो गया, तो हमारा काम रुक जाएगा. ठीक है, चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट. यहाँ पे हमने बात की कि टाइम शेयर्ड है, मैक्सिमाइज सीपीयू यूटिलाइजेशन है, तो उसके कारण यहाँ पे मिनिमाइज रिस्पॉन्स टाइम जो मैंने लिखा है, मीन्स आपकी सभी जॉब्स इंटरेक्ट कर रही हैं, तो सभी जॉब्स एटलीस्ट रिस्पॉन्स उनको मिल रहा है एक टाइम पे. एक जॉब को ज़्यादा टाइम के लिए वेट नहीं करना पड़ रहा, किसके लिए, सीपीयू से इंटरेक्ट करने के लिए. उसके साथ ही आपकी एग्जीक्यूशन ज़्यादा से ज़्यादा होगा. मीन्स अगर आपकी 2 सेकेंड में जॉब 1 कंप्लीट हो जाती है, नेक्स्ट आपकी जॉब 2 है वो रन कर रही है, अगर वो भी कंप्लीट हो जा रही है, मीन्स यहाँ पे हमें क्या मिल रहा है, मैक्सिमम थ्रोपुट मिलने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा होंगे, मैक्सिमम थ्रोपुट मिलने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा होंगे. यू कैन राइट बेटर थ्रोपुट, यू कैन राइट बेटर थ्रोपुट एंड एफिशिएंसी, थ्रोपुट एंड एफिशिएंसी. और यहाँ पे हम टाइम शेयरिंग के लिए जो यूज करते हैं, दैट एल्गोरिथम इज कॉल्ड राउंड रॉबिन एल्गोरिथम, राउंड रॉबिन शेड्यूलिंग, राउंड रॉबिन शेड्यूलिंग. ओके नेक्स्ट, चलिए अब आपका क्वेश्चन सेशन लेते हैं. Who determine this time of execution for every job? देवश्री, आपका जो jobs का execution time है, वो हम आपकी jobs के according decide करते हैं. Okay? Second thing, second question, is it possible to go from ready queue, from running queue? Yes, Gaurav, it is possible to move from ready queue to running queue and running queue to ready queue. Okay? That is preemption, जिसको हम preemption बोलते हैं. ओके, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन मल्टी प्रोग्रामिंग एंड मल्टी टास्किंग? मल्टी प्रोग्रामिंग में आप चेक कर रहे थे कि आपकी सभी जॉब्स इंटरेक्ट नहीं कर पा रही थी. मीन्स सभी जॉब इंटरेक्ट मीन्स कि आपकी जॉब्स को वेट करना पड़ रहा था इंटरेक्शन के लिए. लेकिन मल्टी टास्किंग में क्या है कि आपकी प्रत्येक जॉब इंटरेक्ट करेगी, उसको चांस मिल रहा है, एटलीस्ट 1 चांस मिलेगा जैसे वो इंटरेक्ट करेगी. ओके, कैन वी कॉल इट मल्टी टास्किंग विद राउंड रॉबिन? यस, मल्टीटास्किंग राउंड रॉबिन, आई ऑलरेडी रिटन हियर, वी यूज हियर राउंड रॉबिन शेड्यूलिंग. सेकेंड थिंग मीन्स एवरी जॉब हैव डिफरेंट डिफरेंट टाइम स्लॉट्स? नो, आप राउंड रॉबिन शेड्यूलिंग एल्गोरिथम हम पढ़ेंगे दिव्यश्री, तो आपको एक टाइम क्वांटम मिलता है. मीन्स सभी जॉब्स को एक टाइम क्वांटम मिलेगा, एक टाइम स्लॉट मिलेगा, जिस टाइम के लिए आपकी जॉब है वो सीपीयू से इंटरेक्ट करेगी. मल्टीटास्किंग इज मिनिमम रिस्पॉन्स टाइम. अमित कुमार, मिनिमम रिस्पॉन्स टाइम मीन्स फॉर एग्जाम्पल आपकी जॉब, उसको 8 सेकेंड के लिए रन करना है,
आपकी जॉब 2 है उसे 2 सेकंड के लिए रन करना है, 3 है उसको ओनली 1 सेकंड के लिए रन करना है, 4 है जॉब 4 को ओनली 4 सेकंड के लिए रन करना है। अगर आप चेक करेंगे तो आपकी जॉब 2 सेकंड के लिए रन करेगी, रिमेनिंग टाइम इज 6। तो इसको आप इसका फर्स्ट रिस्पॉन्स टाइम तो जल्दी मिला, इसका फर्स्ट रिस्पॉन्स टाइम इसको जल्दी से मिल गया। सेकेंड थिंग J2 2 सेकंड में कंप्लीट हो जाएगी, दैट इज J2 कंप्लीट, इसको जल्दी से रिस्पॉन्स मिला। रिस्पॉन्स मीन्स इसको वेट, जॉब 2 को वेट नहीं करना पड़ा यहाँ पे 8 सेकंड के लिए, जब तक आपकी जॉब 1 कंप्लीट होती, जब तक आपकी जॉब 1 कंप्लीट होती। ओके और यहाँ पे नेक्स्ट जैसे जॉब 3 है ये 1 सेकंड में कंप्लीट, मीन्स जॉब 1 को ओनली 1 सेकंड के लिए रन करना है, तो इसको 1 सेकंड के लिए रन करने के लिए 8 सेकंड ऑफ J1 एंड 2 सेकंड ऑफ J2 के लिए वेट नहीं करना पड़ा, उसको चांस मिला और उसको एग्जीक्यूशन का चांस मिला, तो उसने अपना एग्जीक्यूशन कंप्लीट किया, मीन्स उसको रिस्पॉन्स के लिए तुरंत उसका चांस मिलते ही उसको उसका रिस्पॉन्स मिल गया, एग्जीक्यूशन कंप्लीट हो गया। नाउ क्लियर? ओके, नेक्स्ट इज आवर मल्टी प्रोसेसर ऑपरेटिंग सिस्टम। दैट अमित आस्क दिस क्वेश्चन, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन मल्टी टास्किंग एंड मल्टी प्रोसेसर। द मेन डिफरेंस आप यहाँ नाम से पता लगा सकते हो, मेन डिफरेंस मल्टी प्रोग्रामिंग में हमने बात की थी, तो मीन्स मल्टी प्रोग्राम्स तो रन हो रहे थे ठीक है एक साथ आपके OS में, वहाँ पे आपके पास CPU एक ही था, लेकिन उसी CPU पे आप मल्टीपल जॉब्स को रन कर सकते थे ठीक है बाय मल्टीप्लेक्सिंग बिटवीन देम। वहीं हमने बात की मल्टी टास्किंग की, मल्टी टास्किंग इज सेम एज मल्टीपल मल्टी प्रोग्रामिंग, बट मल्टी टास्किंग में आपका क्या था कि एक जॉब आपकी जितनी भी जॉब्स थी उन्हें इंटरेक्शन के लिए चांस मिलता था, उन्हें वेट नहीं करना पड़ता था ज़्यादा से ज़्यादा। यहाँ पे लेकिन क्या है, मल्टी प्रोसेसर है नॉट मल्टी प्रोग्रामिंग, यहाँ पे क्या है मल्टी प्रोसेसर। मल्टी प्रोसेसर मीन्स आपके पास क्या होगा, CPU अब की बात ज़्यादा होंगे, वहाँ अब तक हम क्या कर रहे थे ओनली एक ही CPU का यूज़ करते थे, लेकिन अभी हम क्या करेंगे मल्टीपल CPUs का यूज़ करेंगे ठीक है। CPU 1, CPU 2, CPU 3 और आपके सभी CPUs एक दूसरे से कनेक्ट होंगे और ये सभी CPUs यहाँ पे शेयर करेंगे आपकी पेरिफेरल डिवाइसेस को, लाइक मेमोरी, बस, क्लॉक, सभी की शेयरिंग होगी लाइक योर क्लॉक, बस, अनदर पेरिफेरल डिवाइसेस, मेमोरी एंड अदर थिंग्स, तो उन सब की शेयरिंग होती है। इसको हम पैरेलल सिस्टम भी बोलते हैं, मल्टी प्रोसेसर को हम पैरेलल सिस्टम भी बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो एक से ज़्यादा सीपीयू है मीन्स आपके CPU पैरेलल में रन करेंगे ठीक है। वी हैव मैनी CPU रन साइमल्टेनियसली, सो मैनी जॉब्स आर साइमल्टेनियसली प्रोसेस्ड। यहां पे आप लिख सकते हो वी हैव मैनी सीपीयूज इन पैरेलल। ओके और एंड सो मैनी जॉब्स आर प्रोसेस्ड साइमल्टेनियसली, ओके रन इन पैरेलल, और यू कैन ऑल्सो राइट इट इज साइमल्टेनियसली, और यू कैन ऑल्सो राइट इट साइमल्टेनियसली। ओके सेकेंड थिंग, अब अगर आप चेक करें तो आपके पास 3 CPU हैं तो एक टाइम पे कितनी जॉब्स रन हो सकती हैं, एक टाइम पे कितनी जॉब रन हो सकती हैं, 3 जॉब रन हो सकती हैं एक टाइम पे, कितनी जॉब्स रन हो सकती हैं 3, जॉब 1, जॉब 2 एंड जॉब 3, 3 CPU 3 जॉब रन होगी, 3 जॉब रन हो रही है मीन्स पर यूनिट टाइम पे नंबर ऑफ जॉब्स बहुत ही ज़्यादा एग्जीक्यूट हो रही हैं, तो उसके कारण क्या हो रहा है हमारा थ्रोपुट बहुत ही ज़्यादा आ रहा है। मेन एडवांटेज इज इंक्रीज्ड थ्रोपुट पर यूनिट टाइम में नंबर ऑफ जॉब्स एग्जीक्यूट हो रही हैं बहुत ज़्यादा। ओके सेकेंड थिंग, अगर हम इसको कॉस्ट की वे में चेक करें तो हमारे पास कॉस्ट भी क्या हो रही है कम लगेगी। कैसे, अब 3 जॉब साइमल्टेनियसली रन कर रहे हैं
तो हमारी को तीन काम एक साथ हो रहे हैं, वहीं हम एक एक काम करते, पहले जो वन को एग्जीक्यूट करते, टू को एग्जीक्यूट करते, थ्री को एग्जीक्यूट करते, तो हमारा कॉस्ट भी ज़्यादा लगती। सेकेंड थिंग, सीपीयू तीन है हमारे पास, और तीनों क्या कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं रिसोर्सिस को, लाइक क्लॉक, मेमोरी क्लॉक, बस, उन सबको शेयर कर रहे हैं। तो हमारा यहाँ पे क्या हो रहा है, मेन थिंग कॉस्ट भी कम लगेगी एज कंपेयर टू अदर ऑपरेटिंग सिस्टम लाइक मल्टी प्रोग्रामिंग एंड मल्टी टास्किंग, क्योंकि तीन सिस्टम, तीन सीपीयू पैरेलल में रन हो रहे हैं एक साथ। चलिए, लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम जो हमारी आएगी वो क्या थी, हमारी जो लास्ट मल्टी टास्किंग में प्रॉब्लम थी, दैट इज रिलायबिलिटी प्रॉब्लम मीन्स कि सिस्टम में अगर कोई अक्कर हो जाती है फेलियर, आपके सीपीयू में कोई फेलियर अक्कर हो जाता था, तो आपकी जॉब्स का एग्जीक्यूशन रुक जाता था। लेकिन हमारे पास यहाँ पे मल्टी प्रोसेसिंग में रिलायबिलिटी का सॉल्यूशन मिलता है, रिलायबिलिटी का सॉल्यूशन मिलेगा आपको। सॉल्यूशन क्या है, फॉर एग्जांपल हमारे पास जॉब थ्री रन हो रही है और हमारा सीपीयू थ्री है उसमें फेलियर अक्कर हो जाता है, जॉब थ्री एग्जीक्यूट कर रही थी सीपीयू थ्री पे और सीपीयू थ्री में आपका कोई फेलियर अक्कर हो गया, तो जॉब थ्री का जो लोड है वो आपका आपके इन दोनों सीपीयूज में शेयर हो जाएगा, आपके इन दोनों सीपीयूज में शेयर हो जाएगा। ओके, अगर आपका एक सीपीयू फेल हो जाता है, कोई फॉल्ट अक्कर हो जाता है, तो नो प्रॉब्लम जो रिमेनिंग सीपीयूज हैं वो उस प्रॉब्लम को, उस फॉल्ट को यूज कर लेंगे, ठीक है, मीन्स उनके कारण आपकी जो जॉब है, जॉब थ्री, वो एग्जीक्यूट हो जाएगी सीपीयू वन और सीपीयू टू की हेल्प से। और सेकेंड थिंग हमने बात की, थ्रोपुट बहुत इंक्रीज होगी, थ्रोपुट इंक्रीज होगी, एफिशिएंसी इंक्रीज होगी, फास्टर काम होगा आपका, फास्ट वर्क डन होगा। और इसके लिए हम चेक करें तो सबसे बढ़िया एग्जांपल हमारा क्या होगा, एग्जांपल दैट इज आवर यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम। एग्जांपल की हम बात करें, यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम, ओके, मीन्स आपकी जॉब्स हैं वो नंबर ऑफ सीपीयूज पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाती हैं, जिसके कारण हमारा एग्जीक्यूशन ऑफ जॉब्स है वो बहुत ही कम टाइम में हो जाता है। दिस इज द मेन एडवांटेज ऑफ मल्टी प्रोसेसर ऑपरेटिंग सिस्टम। एंड सेकेंड थिंग, प्रॉब्लम था हमारा मल्टी टास्किंग में रिलायबिलिटी, उसका सॉल्यूशन भी हमें यहाँ पे मिल जाता है। अगर सीपीयू फेल हो जाता है तो नो प्रॉब्लम, अदर सीपीयूज विल हेल्प टू एग्जीक्यूट दैट जॉब्स, ओके, एनी क्वेरी रिलेटेड टू मल्टी प्रोसेसर, एग्जाम्पल साक्षी, यूनिक्स कैन बी यूज एज ए मल्टी प्रोसेसर ऑपरेटिंग सिस्टम, ओके, नेक्स्ट इज रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम, देखिए वर्ड है रियल टाइम, मीन्स कि आपका जो भी सिस्टम है वो टाइम से रिलेटेड काम कर रहा है, ठीक है, मीन्स द सिस्टम विच आर स्ट्रिक्टली बाउंडेड विद द टाइम, द सिस्टम्स विच आर स्ट्रिक्ट डेडली स्ट्रिक्ट टाइम बाउंडेड स्ट्रिक्टली टाइम बाउंडेड स्ट्रिक्ट टाइम बाउंड मीन्स है कि हमारे पास जो प्रोसेस होगी, आपका कोई भी काम है वो उस गिवन टाइम के अंदर कंप्लीट हो जाना चाहिए, ठीक है, वो आपका टाइम जो है वो गिवन टाइम में कंप्लीट हो जाना चाहिए। स्ट्रिक्ट टाइम बाउंड मीन्स प्रोसेस मस्ट बी डन, और जॉब मस्ट बी डन विद इन दी टाइम, और यू से बाउंडेड टाइम, विद इन दी गिवन टाइम, और यू कैन से बाउंडेड टाइम, ओके। जैसे हम बात करें, फॉर एग्जाम्पल हमारे पास जॉब वन, जॉब टू,
जॉब थ्री, तीन जॉब हैं और इसके लिए हमने टाइम रखा कि ये तीनों जॉब हमारी 3 नैनोसेकंड में कंप्लीट हो जानी चाहिए, कि हमारी एक जॉब है वो 3 नैनो, जॉब वन है 3 नैनोसेकंड में कंप्लीट हो जानी चाहिए, जॉब टू है वो 3 नैनोसेकंड में कंप्लीट हो जानी चाहिए। तो मीन्स आपकी प्रत्येक जॉब है वो 3 सेकंड में कंप्लीट होनी चाहिए। तो ये क्या है, यहाँ पे हमने टाइम बाउंड लगाया, स्ट्रिक्ट टाइम बाउंड्स, कि 3 सेकंड के बाद यदि आपकी जॉब क्लियर हो, आपकी कंप्लीट होगी, तो वो आपका एग्जीक्यूशन नहीं, वो आपका फेलियर माना जाएगा। ठीक है, स्ट्रिक्ट टाइम बाउंड, अदरवाइज द सिस्टम विल फेल, अदरवाइज द सिस्टम विल फेल। अगर टाइम में काम नहीं हुआ, बाउंडेड टाइम लिमिट में काम नहीं कंप्लीट होता है, तो आपका सिस्टम फेल माना जाएगा। ठीक है, सेकेंड थिंग, हमारे पास जो रियल टाइम्स ऑपरेटिंग सिस्टम्स है उनको हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं। रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम को हम दो टाइप्स में डिवाइड करते हैं, दैट इज टाइप्स ऑफ रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम। वन इज हार्ड रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम, हार्ड रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम, एंड सेकेंड इज सॉफ्ट रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम। वर्ड से पता चल रहा है, दैट इज हार्ड, हार्ड मीनिंग कि कोई भी आपका डिले तो एक्सेप्टेड होगा ही नहीं, स्ट्रिक्टली काम होना चाहिए, जितना टाइम आपको दिया गया है उस टाइम के अंदर आपकी जॉब है वो कंप्लीट हो जानी चाहिए। ठीक है, मीन्स नो डिले विल बी एक्सेप्टेड, नो डिले इज एक्सेप्टेड। ओके, इस टाइप में अगर हम चेक करें तो आपके क्या क्या एग्जाम्पल हो सकता है। एग्जाम्पल अगर हम देखें, हमारे सैटेलाइट रिलेटेड टास्क, मिसाइल सिस्टम जिसमें हमारा स्ट्रिक्ट टाइम देखा जाता है। ओके, सॉफ्ट रियल टाइम सिस्टम्स मींस आपका सॉफ्ट मींस कि आपका यदि कोई डिले होता है तो उसको एक्सेप्ट किया जा सकता है। ठीक है, आपका डिले है उसको एक्सेप्ट किया जा सकता है, सम डिले इज एक्सेप्टेड, सम डिले कि लिटिल बिट डिले है उसको हम एक्सेप्ट कर लेंगे। एग्जाम्पल बैंकिंग सिस्टम, इंडिया में बैंकिंग सिस्टम बहुत स्लो चल रहा है, बैंकिंग सिस्टम वेबसाइट को हम खोल के बैठे रहते हैं तो बहुत टाइम के बाद ओपन होती है। ठीक है, दैट इज एक्सेप्टेड बैंकिंग सेक्टर। और आपके कोई और एग्जाम्पल देखना चाहें, दैट इज आवर इमेज प्रोसेसिंग सिस्टम्स, इमेज प्रोसेसिंग है, इंडस्ट्रियल कंट्रोल सिस्टम्स है, वी हैव सो मैनी एग्जाम्पल रिलेटेड टू ऑपरेटिंग सिस्टम। वन ऑफ द मेन एप्लीकेशन, कैन यू प्लीज, क्या कोई आपकी डेली लाइफ में यूज होने वाला बता सकते हैं आप एग्जाम्पल, एनी एप्लीकेशन, एनी सॉफ्टवेयर आपकी डेली लाइफ में यूज होता हो? नाइस एग्जाम्पल गौरव, बट इट इज नॉट हार्ड रियल टाइम सिस्टम, इट इज ए सॉफ्ट रियल टाइम सिस्टम। यस दीक्षा, योर इट इज ऑल्सो ए रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम। सेकेंड, चलिए, आप लोग सभी व्हाट्सएप यूज करते हैं तो आप देखते हैं कि आपका जो यूजर है, आपका फ्रेंड है, अनदर यूजर जो आपको मैसेज भेजता है, अगर वो टाइप भी करता है तो आपको शो होता है आपकी स्क्रीन पे कि ही और सी इज टाइपिंग, दैट इज ऑल्सो ए रियल टाइम। आपको तुरंत पता चल रहा है कि वो एक्टिविटी में क्या कर रहा है, दैट इज ऑल्सो ए रियल टाइम। सेकेंड थिंग, आपका जैसे हमारा मिसाइल लॉन्चिंग्स होते हैं, लाइव स्कोर्स, नाइस एग्जाम्पल देवेश्री। तो इस टाइम के आपके जो एग्जाम्पल्स हैं आप चेक कर सकते हो रिलेटेड टू रियल टाइम। तो ये थे हमारे टाइप ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम। अब बात करते हैं कि ऑपरेटिंग सिस्टम जो हम पढ़ रहे हैं इसके कंपोनेंट्स क्या होते हैं, इसके काम क्या होते हैं हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम के। दैट इज कंपोनेंट, ऑपरेटिंग सिस्टम
कंपोनेंट्स. फर्स्ट वन प्रोसेस मैनेजमेंट. प्रोसेस मैनेजमेंट. प्रोसेस मैनेजमेंट मीन्स कि आप व्हाट इज प्रोसेस. फर्स्ट ऑफ ऑल प्रोसेस इज ए प्रोग्राम इन एग्जीक्यूशन. प्रोसेस इज ए प्रोग्राम इन एग्जीक्यूशन. एग्जीक्यूशन ऑफ ए प्रोग्राम. एग्जीक्यूशन ऑफ ए प्रोग्राम. सेकेंड आपका प्रोग्राम जब एग्जीक्यूट होता है उससे रिलेटेड जो भी टास्क होते हैं रिसोर्स अलोकेशन और शेड्यूलिंग और इनपुट आउटपुट अनदर ऑल द थिंग्स रिलेटेड टू प्रोसेस दैट ऑल आर मैनेज्ड बाय ऑपरेटिंग सिस्टम. सेकेंड इज मेमोरी मैनेजमेंट. मेमोरी मैनेजमेंट. मेमोरी मैनेजमेंट मीन्स अलोकेशन ऑफ मेमोरी. अलोकेशन ऑफ मेमोरी डी एलोकेशन ऑफ मेमोरी एंड मैनेजमेंट्स एनी प्रॉब्लम अकर इफ इन मेमोरी मैनेजमेंट लाइक फ्रेगमेंटेशंस एंड अलोकेशन आवर फर्स्ट फिट एल्गोरिथम और बेस्ट फिट टाइप ऑफ एल्गोरिथम फीफो टाइप ऑफ एल्गोरिथम जो भी काम होगा वो सभी कौन कंट्रोल करेगा आपका. पेजिंग है शेड्यूलिंग है वर्चुअल मेमोरी है उन सबको कंट्रोल करता है ऑपरेटिंग सिस्टम. उन सबको कौन कंट्रोल करता है दैट इज ऑपरेटिंग सिस्टम. थर्ड वन इज फाइल मैनेजमेंट. थर्ड वन इज फाइल मैनेजमेंट. फाइल मैनेजमेंट आप अपने कंप्यूटर्स में फाइल को मैनेज करते हो फाइल क्रिएट करते हो फाइल्स को डिलीट करते हो फोल्डर्स बनाते हो हायरार्किकल टाइप का आपका स्ट्रक्चर बनता है दैट ऑल थिंग्स आर कंट्रोल्ड बाय ऑपरेटिंग सिस्टम. नेक्स्ट वन इनपुट आउटपुट डिवाइस मैनेजमेंट. आवर ऑपरेटिंग सिस्टम इज ए रिसोर्स अलोकेटर. इनपुट आउटपुट डिवाइस मैनेजमेंट input output devices management and one more thing that is also important that is protection and security. protection and security. okay तो ये कुछ basic components होते हैं हमारे operating system के जिनके लिए हमारा operating system है वो responsible होता है. चलिए बात करते हैं प्रोसेस के बारे में. मोड्स. ओके ड्वेल मोड्स ऑफ ऑपरेशंस. जो हम ऑपरेशंस परफॉर्म करते हैं वो कैसे होते हैं. देखिए हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम हमारा जो मेन काम होता है दैट इज कि हमारे पास हमने बात की सबसे पहले कि यूजर होता है और हार्डवेयर होता है उन दोनों के बीच में हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम क्या काम करता है एज ए इंटरफेस का काम करता है. तो इसलिए हम जो भी ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं हमारे पास ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ में वो सभी ऑपरेशंस दो मोड्स में होते हैं दैट इज ड्वेल मोड ऑपरेशंस. ड्वेल मोड ऑपरेशंस. हमारे पास दो मोड्स क्या क्या होते हैं. वन इज कर्नल मोड. कर्नल मोड एंड सेकेंड इज यूजर मोड. यूजर मोड mod bit for kernel mode we have 0 for user we have 1 for user we have 1. dual modes ye kya hote hain. sabse pehle cheez aapka processor hai jo wo do type ke execution ko support karta hai. theek hai processor hai wo do type ke execution ko support karta hai. one is user and second is aapka kernel. kernel ke aapke bahut sare naam hote hain main sabhi likh deta hu yahan pe. कर्नल मोड प्रिविलेज्ड मोड सुपरवाइजर मोड. सुपरवाइजर मोड मॉनिटर मोड सिस्टम मोड. तो हमारे कर्नल मोड के हम बहुत सारे नाम होते हैं. सेकेंड थिंग यूजर मोड. यूजर मोड एंड नॉन प्रिविलेज्ड मोड. नॉन प्रिविलेज्ड मोड. मेनली आपको ये दो नाम तो ध्यान रखने हैं आपको हमेशा मिलेंगे. वन इज कर्नल प्रिविलेज्ड एंड यूजर नॉन प्रिविलेज्ड. ये दो कॉमन नाम है जो हम काफ़ी जगह पे यूज़ करेंगे हमारे एग्जीक्यूशन के दौरान. आपके प्रोसेसर है वो दो टाइप के मोड्स को एग्जीक्यूशन को सपोर्ट करता है. वन इज कर्नल मोड एंड सेकेंड इज यूजर मोड.
अब बात आती है मेन क्वेश्चन यहाँ पे कि हमारा जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो कौन से मोड में रन करेगा, ऑपरेटिंग सिस्टम है वो किस मोड में रन करेगा। ऑपरेटिंग सिस्टम हमारा हमेशा कर्नल मोड में रन करता है, ऑपरेटिंग सिस्टम है वो हमेशा कर्नल मोड में रन करेगा, ये पॉइंट नोट कर लीजिएगा, ओएस रन्स इन दी कर्नल मोड, ओएस रन्स इन दी कर्नल मोड। ओके, अब हमारी जो इंस्ट्रक्शंस हैं जो हम आपकी एग्जीक्यूट करते हैं उनको भी हम डिवाइड करते हैं प्रिविलेज्ड इंस्ट्रक्शन एज वेल एज नॉन प्रिविलेज्ड इंस्ट्रक्शंस। तो सबसे पहले जानते हैं कर्नल मोड के बारे में, सबसे पहले बात करते हैं कर्नल मोड के बारे में। फर्स्ट पॉइंट हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम, ऑपरेटिंग सिस्टम रन्स इन द कर्नल मोड। सेकेंड थिंग कि कर्नल मोड में ऑन क्या क्या होता है, आपकी जो भी इंस्ट्रक्शंस होती हैं, जो भी इंस्ट्रक्शन सेट होता है उसको फुल्ली एक्सेस प्रोवाइड करवाया जाता है, जो भी आपके इंस्ट्रक्शन होंगी उन सबको फुल एक्सेस प्रोवाइड करवाया जाएगा आपकी मेमोरी में फ्रॉम द कर्नल मोड। सेकेंड थिंग हमारे कोई भी सिस्टम से रिलेटेड एग्जीक्यूशन होगा, कोई भी इंस्ट्रक्शन है, कोई प्रोग्राम है जो सिस्टम से रिलेटेड है वो भी आपका कहाँ पे रन होता है, कर्नल मोड में रन होता है। प्रिविलेज्ड इंस्ट्रक्शंस आपकी कहाँ पे रन होंगी, प्रिविलेज्ड इंस्ट्रक्शंस, प्रिविलेज्ड इंस्ट्रक्शंस, एग्जांपल लाइक योर क्लॉक, क्लॉक है हमारे पास, टाइमर है, मेमोरी है, इंटरप्ट से रिलेटेड है, लाइक आवर क्लॉक, सेट टाइमिंग, सेट टाइमिंग, क्लियर मेमोरी, क्लियर मेमोरी। तो हमारी जो भी रिलेटेड होंगी सिस्टम से रिलेटेड जो टास्क होंगे वो सभी कहां पे एग्जीक्यूट करेंगे, कर्नल मोड में रन करेंगे। ओके, सेकंड, जब हमारा एग्जीक्यूशन होता है, जब हम रन एक मोड से दूसरे मोड में ट्रांसफर करते हैं, ठीक है, अगर हमारा कोई भी प्रोग्राम है वो यूजर मोड में रन होना है तो हमारा सिस्टम कर्नल मोड टू यूजर मोड में ट्रांसफर करेगा। उसके लिए हमारे पास पहचानने के लिए कि हमारा कौन सा मोड इस टाइम पे रन हो रहा है उसके लिए हमारे पास होती है मोड बिट, मोड बिट, मोड जीरो, जीरो मीन्स रिप्रेजेंट कर्नल मोड एंड वन रिप्रेजेंट यूजर मोड, जीरो रिप्रेजेंट कर्नल मोड एंड वन रिप्रेजेंट यूजर मोड। और इसके लिए हम यूज करते हैं हमारे इंटरप्ट्स, इसके लिए हम यूज करते हैं हमारे इंटरप्ट्स। ओके, सेकेंड थिंग ये हो गई बात। अब हमने बात की प्रिविलेज्ड इंस्ट्रक्शन, प्रिविलेज्ड इंस्ट्रक्शन हमेशा साक्षी, ओके क्वेश्चन हो गए हम, देवश्रीक आस्क क्वेश्चन, व्हाट इज कर्नल, कर्नल हम जनरली आपका जहां पे ऑपरेटिंग सिस्टम रन करता है देवश्री उस चीज उसको बोलते हैं, उस सेल को बोलते हैं कर्नल। ओके, ये मोड्स, ये मोड्स आपके ऑटोमेटिकली चेंज होते रहते हैं साक्षी, ऑटोमेटिकली चेंज होते रहते हैं, जैसे आपका कोई हार्डवेयर इंटरप्ट टक्कर होता है या सॉफ्टवेयर टाइप का इंटरप्ट टक्कर होता है तो उसके अकॉर्डिंग आपके मोड्स ऑटोमेटिकली चेंज होते रहते हैं। आप कोई यूजर प्रोग्राम यदि रन करते हो तो आपका ऑटोमेटिकली वो यूजर मोड में एग्जीक्यूट होगा, आप कोई सिस्टम से रिलेटेड प्रोग्राम यदि एग्जीक्यूट करोगे तो वो आपका कर्नल मोड में एग्जीक्यूट होगा। ओके, सेकेंड थिंग हम बात कर रहे थे कर्नल मोड में, तो कर्नल मोड में जब भी आप एक्सेस करेंगे कोई भी चीज तो आपका डायरेक्ट एक्सेस है, हाँ जी ऑटोमेटिकली रन होता है। देवश्री फिजिकली कहाँ है, कर्नल, देवश्री कर्नल हम जो पढ़ते हैं बेसिकली योर ओएस प्लस कर्नल, ऑपरेटिंग सिस्टम प्लस कर्नल, ये दोनों एक साथ काम करते हैं। ओके, ऑपरेटिंग सिस्टम प्लस कर्नल आपके ये दोनों मिलके काम करते हैं आपके प्रोग्राम्स को एग्जीक्यूट करने में। ऑपरेटिंग सिस्टम आपका सॉफ्टवेयर है, ठीक है, और कर्नल आपका एक मोड है, प्रोग्राम्स को रन करने का एक मोड है। नो नो नो, वी कैन नॉट, हम इसको सेपरेटली कुछ नहीं करते हैं दीक्षा, हम सेपरेटली कुछ नहीं करते हैं, ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट होता है आपका सब कुछ, हमने डिवाइड किया है इसको सिस्टम और यूजर के प्रोग्राम्स के एग्जीक्यूशन को डिफ्रेंशिएट करने के लिए। ओके, सिस्टम प्रोग्राम्स हैं एंड यूजर प्रोग्राम्स जो एग्जीक्यूट होते हैं उनको डिफ्रेंशिएट करने के लिए हम यूज करते हैं आपका यूजर मोड एंड कर्नल मोड। ओके, प्रोग्राम
जैसे प्रिविलेज्ड मोड की हमने बात की, यहाँ पे प्रिविलेज्ड की हमने बात की, तो प्रिविलेज्ड इंस्ट्रक्शन में लाइक आप कोई भी इनपुट आउटपुट ऑपरेशन यदि करोगे, ठीक है, आप कोई भी इनपुट आउटपुट ऑपरेशन यदि करोगे तो वो कहाँ पे होगा आपका इनपुट आउटपुट ऑपरेशन, इनपुट आउटपुट ऑपरेशन के लिए आपको कहाँ पे जाना पड़ेगा, हार्डवेयर आपके ऑपरेटिंग सिस्टम के पास, और ऑपरेटिंग सिस्टम हमारा कहाँ पे एग्जीक्यूट होता है, कर्नल में, मीन्स ऑटोमेटिकली आपको हार्डवेयर यूज करना है तो रिक्वेस्ट करनी पड़ेगी ओएस को, ओएस चेक करेगा कि ये हार्डवेयर अवेलेबल है या नहीं है, अगर हार्डवेयर अवेलेबल है तो आपको एलोकेट करेगा, अगर हार्डवेयर अवेलेबल नहीं है तो एलोकेट नहीं होगा, ठीक है। और ऑपरेटिंग सिस्टम को काम करना है, रन प्रोग्राम किसका है, वो प्रोग्राम किसका है, सिस्टम का, और सिस्टम प्रोग्राम्स कहां पे रन होते हैं, कर्नल मोड में, सिस्टम प्रोग्राम कहां पे रन होते हैं, कर्नल मोड में, ओके। जैसे हम अभी नेक्स्ट कंसेप्ट पढ़ने वाले हैं, दैट इज कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग, कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग, कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग कहां होता है, यस देवश्री, ओएस रन ऑन टॉप ऑफ कर्नल। कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग हम करते हैं कि हमारे सीपीयू में जो प्रोसेस एग्जीक्यूट होगी वो कैसे होगी, तो कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग जो होती है आपकी, वो आपकी कहां पे होगी, प्रिविलेज्ड है, प्रिविलेज्ड है तो कहां पे काम होगा उसका, उसका काम कर्नल में होगा, वो कर्नल मोड में एग्जीक्यूट करेगा, ओके। हाँ जी, नाउ क्लियर कर्नल। यूजर की हमने बात की कि आपके जो यूजर प्रोग्राम्स हैं, यूजर मोड और नॉन प्रिविलेज्ड मोड, नॉन प्रिविलेज्ड मोड्स, देखिए वर्ड है यूजर, मींस वर्ड है यूजर, यूजर मींस कि आपकी यूजर से रिलेटेड काम होता है, ठीक है, कि आप यूजर कोई अगर रिक्वेस्ट डालता है, यूजर कोई अपना प्रोग्राम रन करना चाहता है तो वो आपका एग्जीक्यूट होगा कहां पे, यूजर मोड में। अगर उसको सिस्टम से रिलेटेड कोई प्रोग्राम रन नहीं करना है, सिस्टम से रिलेटेड कोई टास्क नहीं है आपके प्रोग्राम में, तो आपका वो रन होगा यूजर मोड में। अगर आपके प्रोग्राम में सिस्टम से रिलेटेड कोई टास्क है तो वो टास्क आपका कहां पे होगा, कर्नल मोड में, तो आपका सिस्टम कहां पे ट्रांसफर हो जाएगा, कर्नल मोड में, और फिर अगेन अगर यूजर वर्क है तो वो अगेन ट्रांसफर हो जाएगा कहां पे, यूजर मोड में। और नॉन प्रिविलेज्ड नाम है तो यहां पे आपकी जो इंस्ट्रक्शंस रन होती हैं वो होती हैं नॉन प्रिविलेज्ड इंस्ट्रक्शंस, यहां पे आपकी एग्जीक्यूट होती हैं नॉन प्रिविलेज्ड इंस्ट्रक्शंस, और हमारी इंस्ट्रक्शन जो होती हैं उनके बेस पे ही हमारा हम डिसाइड करते हैं इट इज अ यूजर मोड और इट इज अ कर्नल मोड। नॉन प्रिविलेज इंस्ट्रक्शन की यदि हम बात करें तो जैसे हम कोई भी सिस्टम टाइम रीड करते हैं, ठीक है, सिस्टम टाइम लाइक आपने प्रोग्राम लिखा किसके लिए, रीडिंग के, रीडिंग का टाइम के लिए, ठीक है, तो वो क्या हो रहा है, आप सिस्टम का टाइम रीड कर रहे हो ओनली, सिस्टम में कोई काम तो नहीं कर रहे, इट इज़ अ नॉन प्रिविलेज्ड इंस्ट्रक्शन, मीन्स आपको डायरेक्टली मेमोरी में एक्सेस नहीं करना पड़ रहा है, आपको डायरेक्ट मेमोरी में एक्सेस नहीं करना पड़ रहा है, यहां पे आप लिखना चाहें तो वर्ड लिख सकते हैं नो डायरेक्ट एक्सेस टू हार्डवेयर, नो डायरेक्ट एक्सेस टू हार्डवेयर, ओके। सेकंड थिंग, अगर आप यहां पे चेक करना चाहें, अगर हमें जैसे मैंने बात की कि हमें यदि सिस्टम से रिलेटेड कोई काम करना, लाइक अगर आपके प्रोग्राम को कोई रिसोर्स चाहिए तो उसके लिए रिसोर्स के लिए कहाँ पे जाना पड़ेगा, हार्डवेयर के, ओएस ऑपरेटिंग सिस्टम के पास जाना पड़ेगा, और ऑपरेटिंग सिस्टम के पास यदि हम जाएंगे तो हमें कर्नल मोड में रन करना पड़ेगा, उसके बाद हम फिर से हमारे रिसोर्स अलोकेट होने के बाद हम फिर से हमारा प्रोग्राम रन करेंगे किसके लिए, यूज़र मोड में, तो हमारे यूजर मोड कर्नल मोड हम चेंज करते रहते हैं हमारे मोड्स अकॉर्डिंग टू आवर रिक्वायरमेंट्स, अकॉर्डिंग टू आवर प्रोग्राम इंस्ट्रक्शंस। इंस्ट्रक्शन यदि नॉन प्रिविलेज्ड है तो आप यूजर मोड में जाएंगे, अगर इंस्ट्रक्शन आपकी प्रिविलेज्ड है तो आप कर्नल मोड में जाएंगे, यस। जैसे हमने बात की एग्जांपल रीडिंग द क्लॉक, रीड क्लॉक, और वहीं हमने बात की आपके कंप्यूटर की जो प्रोग्राम है, आपका कंप्यूटर जो प्रोग्राम है, सॉरी आपके कंप्यूटर की जो क्लॉक है, क्लॉक यदि आप उसका टाइम रीड कर रहे हो, ओनली रीडिंग कर रहे हो, तो आप काम क्या कर रहे हो, ओनली रीडिंग, आपको एक्सेस नहीं करना पड़ा। अगर आप क्लॉक रीडिंग कर रहे हो तो आपको क्या, ओएस एक्सेस नहीं करना पड़ा मेमोरी में,
आपकी वो किस टाइप की इंस्ट्रक्शन, दैट इज ए नॉन प्रिविलेज्ड इंस्ट्रक्शन, उस टाइम को आप डायरेक्टली कहाँ से रीड कर रहे हो, ओनली आपके यूजर मोड से रीड कर सकते हो। और वहीं यदि आप अपने क्लॉक का टाइम चेंज करते हो, क्लॉक का टाइम चेंज करते हो, क्लॉक टाइम किससे रिलेटेड है, सिस्टम से रिलेटेड है, सिस्टम से रिलेटेड है, तो उसके लिए आपका क्या प्रोग्राम है, सिस्टम से रिलेटेड प्रोग्राम है, उसके लिए आपको ओएस से कोऑर्डिनेट करना पड़ेगा। और ओएस आपका कहाँ पे रन होता है, कर्नल मोड में, कर्नल मोड में। ओके, तो आपको चेक करना है कि आपकी इंस्ट्रक्शन है वो प्रिविलेज्ड है, उसको मेमोरी में एक्सेस करना पड़ेगा या उसको कोई हार्डवेयर यूज करना पड़ेगा, तो वो आपका प्रोग्राम है वो रन कहाँ पे होगा, कर्नल मोड में होगा। यदि आपके प्रोग्राम में कोई भी इंस्ट्रक्शन ऐसी नहीं है जिसको हार्डवेयर से इंटरेक्शन करना है या किसी सिस्टम यूटिलिटी को यूज करना है या किसी सिस्टम एप्लीकेशन को यूज करना है, तो आपका प्रोग्राम रन होगा आपके यूजर मोड में। क्लॉक रीड मींस योर क्लॉक टाइम रीडिंग, क्लॉक टाइम रीडिंग। ओके, हाँ जी, ओके, क्वेश्चंस। OS run on top of kernel, yes Devashree, OS is run on top of kernel. Sakshi have a question mark. Sakshi, आपका previous question क्या था? Okay, kernel can be compiled. Sakshi, please, first of all, you verify your question. Okay, Monica Sharma says example. Example, kernel mode और user mode. Example हमने बात की जैसे कि आपकी क्लॉक टाइम से रिलेटेड हमने बात की, क्लॉक टाइम से रिलेटेड हमने बात की, दैट इज एन एग्जांपल टू डिफरेंशिएट योर मोड्स। ओके, क्लॉक रीड, व्हाट द मीन, क्लॉक रीड मींस योर टाइम रीडिंग, टाइम रीडिंग। वहीं हम टाइम को यदि सेट करते हैं, दैट इज अ टास्क ऑफ सिस्टम, दैट इज अ टास्क ऑफ सिस्टम, मींस आप सिस्टम में कहीं चेंज कर रहे हो, दैट इज अ कर्नल वर्क। सेकेंड थिंग आपका रीडिंग टाइम, रीडिंग टाइम मीन जस्ट आप उस क्लॉक में उस टाइम पे क्या टाइम है आप उसको रीड कर रहे हो। जस्ट आस्किंग कैन इट बी कंपाइल। ओके, चलिए साक्षी, हम आपका क्वेश्चन अभी रखते हैं, थोड़ी देर में आपको बताएंगे कंपाइल होगा कि नहीं होगा। आप मुझे बताइएगा कि आप प्रोग्राम जब रन करते हो तो आप उसको कंपाइल करते हो, आपका प्रोग्राम कंपाइल हो रहा है, क्या हम ओएस को कंपाइल करते हैं? साक्षी, मेरा क्वेश्चन है आपसे, क्या आप ओएस को कंपाइल करते हो, ऑपरेटिंग सिस्टम को? ये हमारी डिफॉल्ट सेट है अमित कुमार, हमारी जो बिट्स हैं वो ऑटोमेटिकली सेट है 0 और 1, ये डिफरेंशिएट करने के लिए। ओके, ऑटोमेटिकली सेट की हुई हैं। ओके, साक्षी से इज नो, ओके, एंड देवश्री से यस। ओके, तो सबसे पहले साक्षी आप ये चीज़ कंफर्म कीजिएगा कि हम ओएस प्रोग्राम को, ओएस है जो हमारा, उसको हम कंपाइल करते हैं या नहीं करते हैं। ओके, वहाँ से आपको ऑटोमेटिकली आपका आंसर मिल जाएगा, ऑटोमेटिकली आपको आपका आंसर मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं, नेक्स्ट टॉपिक दैट इज सिस्टम कॉल्स। यहाँ पे नाम है सिस्टम प्लस कॉल्स, सिस्टम प्लस कॉल्स मींस आपको सिस्टम की कोई सर्विस को यदि यूज करना है तो आप कॉल करेंगे, ठीक है? आई एम नॉट सेइंग फोन कॉल, इट्स अ सिंपल कॉल। जब भी आपको सिस्टम की सर्विसेज को यूज करना होगा, सिस्टम सर्विसेज को यदि यूज करना है तो आपको एक कॉल जनरेट करेंगे, ठीक है? सिस्टम कॉल प्रोवाइड द सर्विस ऑफ, जब यूजर को, फॉर एग्जाम्पल यूजर को यूज करना है कोई भी प्रोग्राम, यूजर को कोई भी रिसोर्स यूज करना है, तो वो एक क्या करेगा, इंटरप्ट जनरेट करेगा, हार्डवेयर रिलेटेड इंटरप्ट जनरेट करेगा। वो इंटरप्ट किसके पास जाएगा, ओएस के पास जाएगा, और ओएस उसके ओएस उस इंटरप्ट के लिए एक इंटरप्ट सर्विस रूटीन जनरेट करेगा, एक सॉल्यूशन जनरेट करेगा, जिसके कारण हमारा वहां पे जाके हमें सॉल्यूशन मिलेगा कि इस पार्टिकुलर इंटरप्ट, इस पार्टिकुलर हार्डवेयर सिग्नल के लिए हमारे पास ये इंटरप्ट सर्विस रूटीन है। तो इसी टाइप से आपकी होती हैं सिस्टम कॉल्स। जैसे फॉर एग्जांपल हम प्रोसेस को कंट्रोल करते हैं, हम प्रोसेस को कंट्रोल करते हैं, प्रोसेस कंट्रोल के लिए हमारी कॉल क्या होगी, एंड, अबॉर्ट, बिगिन, क्रिएट, टर्मिनेट्स, इस टाइप की जो कॉल्स होती हैं उनको बोलते हैं सिस्टम कॉल्स। मींस यूजर जनरेट और द सर्विसेज ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम, सिस्टम कॉल प्रोवाइड्स
the services of operating system to the user, via API. API is application program interface. Okay. तो जनरली अगर आप यहां चेक करें तो यूजर को सर्विस प्रोवाइड करवानी है, और यूजर क्या करता है, प्रोसेस को एग्जीक्यूट करता है. तो जनरली आपकी सिस्टम कॉल है वो क्या करती है, इंटरफेस प्रोवाइड करती है. इट प्रोवाइड्स इंटरफेस. सिस्टम कॉल प्रोवाइड्स इंटरफेस किस किस के बीच में, प्रोसेस के बीच में, प्रोसेस एंड ऑपरेटिंग सिस्टम. प्रोसेस कौन सी प्रोसेस, जो आपका यूजर करंट में रन कर रहा है, ठीक है, जो आपका यूजर लेवल पे काम कर रही है, जिसके थ्रू आपका रिक्वेस्ट डाली गई है आपके ऑपरेटिंग सिस्टम को किसी सर्विस को यूज करने के लिए. ओके. और यहां पे कर्नल से रिलेटेड अगर मैं बात करना चाहूंगा तो जब भी हमें कर्नल की कोई सर्विस यूज करनी होती है, तो सिस्टम कॉल्स का यूज किया जाता है, ठीक है. आप लिख सकते हो सिस्टम कॉल्स आर द एंट्री पॉइंट्स टू यूज कर्नल. सिस्टम कॉल्स आर एंट्री पॉइंट्स टू द कर्नल सिस्टम. आप यदि यूजर में, जैसे मैंने अभी बताया, अगर आपके यूजर मोड में कोई प्रोग्राम रन हो रहा है और उसमें आपको कोई सिस्टम से रिलेटेड, जस्ट फॉर एग्जांपल हमें एंड को कॉल करना है, एंड ऑपरेशन कॉल करना है. एंड ऑपरेशन क्या है, प्रोसेस से रिलेटेड है मींस आपको एग्जीक्यूशन करना है, फिनिश करनी है एग्जीक्यूशन. तो हम कहां पे जाएंगे, उसमें कहां पे जाएंगे, एंड ऑपरेशन है, अबॉर्ट ऑपरेशन है, क्रिएट है, टर्मिनेट है. किसी भी प्रोसेस को यदि क्रिएट करते हैं सबसे पहले तो वो किसके थ्रू होगी, ऑपरेटिंग सिस्टम के थ्रू होगी. जैसा हमने अभी एग्जांपल पढ़ा था, प्रोसेस मैनेजमेंट, क्रिएशन ऑफ प्रोसेस, दीज ऑल आर मैनेज्ड बाय ऑपरेटिंग सिस्टम. ओके. तो क्रिएट करते हैं तो एक सिस्टम कॉल जनरेट करेंगे, फोर्क सिस्टम कॉल हम जनरेट करते हैं, ठीक है. और वो फोर्क सिस्टम कॉल किसके थ्रू जनरेट होगी, आपके कर्नल के थ्रू होगी. मीन्स आप एक एंट्री पॉइंट है आपके कर्नल सर्विसेज को यूज करने के लिए सिस्टम कॉल्स. चलिए बात करते हैं हमारी टाइप्स ऑफ सिस्टम कॉल्स, क्या क्या होती हैं टाइप्स ऑफ सिस्टम कॉल्स, कहाँ कहाँ पे आप सिस्टम कॉल्स को यूज करते हो. फर्स्ट वन इज प्रोसेस कंट्रोल, प्रोसेस को कंट्रोल करने के लिए. सेकेंड, प्रोसेस कंट्रोल मीन्स क्रिएट ए प्रोसेस, टर्मिनेट ए प्रोसेस, एंड ए प्रोसेस, अबॉर्ट ए प्रोसेस, सस्पेंड ए प्रोसेस. ओके. तो इस टाइप की जो प्रोसेसेस होती हैं आपकी, वो सिस्टम कॉल्स होती हैं, उनको हम प्रोसेस कंट्रोल सिस्टम कॉल्स बोलते हैं. सेकेंड, लाइक फाइल मैनेजमेंट रिलेटेड, फाइल से रिलेटेड आपकी सिस्टम कॉल्स हैं. हम बात करें तो फाइल में आप फाइल क्या करते हो, सबसे पहले फाइल क्रिएट करते हो, ओपन करते हो, क्लोज करते हो, डिलीट करते हो, रीड करते हो. फाइल क्रिएट, ओपन, डिलीट, क्लोज. ओके. तो हमारे पास इस टाइप से बहुत सारी सिस्टम कॉल्स होती हैं, लाइक डिवाइस मैनेजमेंट, डिवाइस से रिलेटेड. ओके. तो ये होती हैं हमारी कॉल्स, सिस्टम की सर्विस को यूज करने के लिए यूजर द्वारा डाली गई रिक्वेस्ट. ओके. और सिस्टम की सर्विसेज को हम किसके थ्रू यूज करेंगे, ऑपरेटिंग सिस्टम के थ्रू यूज करेंगे, ठीक है. तो वो होंगी आपकी सिस्टम कॉल्स, ओके. तो ये था हमारा फर्स्ट चैप्टर, इंट्रोडक्शन टू ऑपरेटिंग सिस्टम. हमारे जो मेन मेन पॉइंट्स थे, यस, डिवाइस मैनेजमेंट इज योर इनपुट आउटपुट डिवाइस मैनेजमेंट्स. तो ये हमारा फर्स्ट चैप्टर था रिलेटेड टू इंट्रोडक्शन टू ऑपरेटिंग सिस्टम. तो ओके, टुडे आई एम फिनिशिंग हियर. आई थिंक आज हम यहीं फिनिश करते हैं. तो आप लोग प्लीज़ जो बेसिक यहाँ पे पॉइंट हमने डिस्कस किए हैं उन्हें एक बार स्टडी कीजिएगा, ताकि आपको आगे हम ये टर्म्स यूज़ करें तो आप लोगों को डिफ़िकल्टी ना हो कि ये सिस्टम कॉल्स क्या थे, हमारे कर्नल मोड में क्या, कौन सी इंस्ट्रक्शन रन हो रही है,
यूजर मोड की बिट क्या है, या फिर हमारा कोई कंपोनेंट है वो कैसे काम कर, हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम के कंपोनेंट्स हैं, कौन सा कंपोनेंट हम किस चैप्टर में रीड कर रहे हैं, तो प्लीज़ इसको रीड जरूर कीजिएगा, ओके। और यदि आपका कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है, तो उसे अपनी नोटबुक में लिखेगा, हम नेक्स्ट सेशन में आपकी कोई डाउट है तो उसको डिस्कस करेंगे, ओके। एंड वन मोर हियर, आई थिंक वन क्वेश्चन, ओके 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 साक्षी, आपका जो क्वेश्चन है प्लीज उसका आंसर फाइंड आउट करने की कोशिश कीजिएगा। आई थिंक अदर पर्सन, कुछ लोगों ने उसका आंसर दिया है, तो आप भी जानने की कोशिश कीजिएगा उसको, ओके ओके। अमित कुमार सैन, डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम, डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम, ओके। अगर हम बात करें डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो जनरली क्या होता है डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम अमित, कि हमारे पास हमारे जो रिसोर्सेज होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे होते हैं, ओके। और आप कहीं पे कंप्यूटर यूज कर रहे हो, ये आपका कंप्यूटर है, ये आपका कंप्यूटर है, तो जनरली आपके जो रिसोर्सेज हैं वो डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे होंगे। आपको जस्ट आपकी रिक्वेस्ट डालोगे, डिस्ट्रीब्यूटेड, नाम से पता चल रहा है डिस्ट्रीब्यूटेड मीन्स आपकी चीजें हैं, आपके रिसोर्सेज हैं, वो बटे हुए हैं, जस्ट आप रिसोर्स के लिए रिक्वेस्ट डाल रहे हो और आपको रिसोर्स मिल जाएगा, लेकिन आपको ये नहीं पता कि मुझे ये रिसोर्स जो मैं यूज कर रहा हूँ वो कहाँ से अलोकेट हुआ है, ओके कहाँ से अलोकेट हुआ है, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम की यदि आप बात करें, तो आप जस्ट क्लाउड सिस्टम, आपने देखा होगा क्लाउड सिस्टम, क्लाउड सिस्टम में आप जो यूज करते हो आपके रिसोर्सेज वो कहाँ किसी सर्वर पे स्टोर होते हैं, लेकिन आप रिक्वेस्ट डालते हो तो आपको तुरंत आपके रिसोर्सेज हैं वो अलोकेट हो जाते हैं। आप किसी सॉफ्टवेयर के लिए रिक्वेस्ट डालते हो तो आपका तुरंत आपको अलोकेट हो जाता है, वो सॉफ्टवेयर रिलेटेड आपकी रिक्वायरमेंट है वो कंप्लीट हो जाती है। हाँ जी, मींस सबसे बेस्ट अगर हम चेक करें डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम का, तो मेन जो है शेयरिंग ऑफ रिसोर्सेज है, शेयरिंग ऑफ रिसोर्सेज। फॉर एग्जाम्पल, जैसे डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम आप अपनी लैब्स में देखते होंगे, लैब्स में आपकी लैब में एक ही पीसीज मॉनिटर्स काफ़ी होते हैं, वहीं उनके लिए हम एक ही पीसी, एक ही आपका सीपीयू होता है हमारे पास, एक ही सीपीयू हम यूज़ करते हैं, और हमारे पास बहुत सारी मॉनिटर्स उस एक पीसी से कनेक्ट होते हैं, लाइक सभी उसी को यूज़ करते हैं, ठीक है। सेकेंड थिंग, यहाँ पर हमारी रिलायबिलिटी सबसे अच्छी आती है डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम में। सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है हमारी रिलायबिलिटी, मीन्स यदि हमारी रिक्वायरमेंट को एक साइट से फुलफिल नहीं हो पाती है, तो अनदर साइट से हमारी रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल कर दी जाती है। मीन्स हमारा जो यूजिंग है वो किसी एक जगह पे डिपेंड ना होके आपका अनदर किसी प्लेस से, अनदर किसी साइट से आपको सर्विस प्रोवाइड की जाएगी, ओके ओके। गीतांजलि हैव अ क्वेश्चन, इन सिस्टम कॉल्स व्हेन यू डिफाइन देन यू से फोर्क, व्हाट इज फोर्क? गीतांजलि, हम फोर्क कल चेक करेंगे। फोर्क इज अ सिस्टम कॉल, फोर्क हमारी सिस्टम कॉल है जो हम हमारी यूज करते हैं, क्रिएशन ऑफ ए न्यू प्रोसेस, फॉर द क्रिएशन ऑफ ए न्यू प्रोसेस। यस साक्षी, हम कल डिस्कस करेंगे इसके बारे में, तो आप भी प्लीज सर्च कीजिएगा और बाकी लोगों से भी डिस्कस कीजिएगा कि उन्होंने ये आंसर दिया है तो उसका क्या कारण है, उनके पास क्या रीजन है कि उन्होंने आंसर है वो यस दिया है, ओके। फिर आपको बताएंगे कि क्या होता है, ओके। एनी अदर क्वेरी, एनी अदर क्वेश्चन? ओके, तो आज के लिए इतना ही काफी, थैंक यू वेरी मच एंड गुड नाइट।